राम भाई सब ने। तो भाई देखो जैसे कि गर्मी का मौसम हो गया, ये देखो भाई कितनी धूप होने लगी, ये देखो। तो भाई सारे जने अपनी छत पर पानी जरूर रखो भाई पंछियों वास्ता। भाई हमने घरों बैठ कर इतनी प्यास लगा, दिन मैंने 5-5 6-6 बार पानी पीवा, और जिसमें कुछ घरों भी बैठे रहा। तो भाई सारे जने भाई पानी जरूर रखो पंछियों वास्ता, क्योंकि बेचारे ये कहाँ पानी पीवांगे। एक तो ऊपर तो इतनी गर्मी होने लगी, देखियो कितनी धूप होने लगी। तो भाई सारे जने छत पर जरूर पानी रखियो, ताकि भाई पंछी कोई भी प्यासा ना मरा। अपनी छत पर जरूर एक डब्बे में बर्तन में पानी जरूर रखियो। हमने तो भाई ये रख रखे हैं यहाँ। तो ठीक है भाई, राम राम सब ने। ला भाई पंछियों का तो दही रखा छत पर पानी, एक यो बड़ी में रखना कुत्तों वास्ता।